पर्दा ना करने वाली औरतें नबी करीम वसल्लम का यह फ़रमान ज़रूर सुन लो पर्दा करने की तीन हदूद कौन सी हैं देखिए इस वीडियो में बिसमीम इस्लाम दीन फितरत है जिसने औरत को शतान की मक़रूह चालों से महफूज किया और उसे ज़िल्त बेहयाई की दलदल से निकाल कर इज़्त तो के आला मुकाम पर बिठाया नीज़ इसे खूबसूरत नाजुक आबगीना करार दिया औरत अनमोल मोती की तरह है इसमें हया मर्दों के मुकाबले में कहीं ज़्यादा होती है और यही शर्मो हया दीन इस्लाम की पहली तरजीह है जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम हया ना करो तो फिर जो चाहे करो इस्लाम ने मर्द और और औरत के फितरी तकाज़ों को मद् रखते हुए इनके दायरे कार मुतन किए हैं औरत को घर की मलका करार देते हुए उसे आने वाली नस्लों की तरबियत जैसी अहम ज़िम्मेदारी सौंपी तो मुश और दीगर बैरूनी मामलों का ज़िम्मेदार मर्द को करार दिया गया इसके साथ ही औरत को ज़रूरत के तहत घर से बाहर निकलने की इजाज़त देते हुए पर्दे वजाम में रहने का हुक्म दिया ताकि अजली दुश्मन शतान और इसके चेलों की हवसनाक निगाहें उसकी पकीजगी को मैला ना कर सकें नाजरीन औरत की सबसे बड़ी तारीफ ये है कि उसकी निगाह अपने शोहर के सिवा किसी पर ना हो इसलिए कुरान करीम ने हूरों की तारीफ में फरमाया है जिसका तर्जमा कुछ ये है शोहर के सिवा किसी को आंख उठाकर नहीं देखती अगर इसकी निगाह में चंद मर्द आ गए तो यूँ समझो कि औरत अपने जोहर खो चुकी फिर इसका दिल अपने घर बार में ना लगेगा जिससे ये घर आखिर तबाह हो जाएगा एक बार उमल मोमिनीन हज़रत सिगे सौदा रजी अल्लाह तला ने अर्ज की आपको क्या हो गया है कि आप बाकी अजवाज की तरह हज करती हैं ना उम्रा तो आप रजी अल्लाह ताली ने फरमाया मैंने और उम्रा कर लिया है क्योंकि मेरे रब ने मुझे घर में रहने का हुक्म फरमाया है लिहाजा खुदा की कसम अब मौत आने तक मैं घर से बाहर ना निकलूँगी रावी फरमाते हैं कि अल्लाह की कसम आप रजी अल्लाह अनहा घर के दरवाज़े से बाहर ना निकली यहाँ तक कि आपका जनाजा ही घर से निकाला गया जिस गुनाह के बारे में शरीयत में कोई वईद वर्द हुई है वो गुनाह कबीरा कहलाता है या ऐसा गुनाह जो सगीरा हो लेकिन उस पर इसरार किया जाए तो वो भी कबीरा बन जाता है शरीयत इस्लामी चूँकि मुकम्मल जबत हयात है, है। इसमें हर उस काम से मना किया गया है जो फिलहाल या आइंदा मुआशरे में या किसी की जाती ज़िंदगी में फसाद का बायस बन सकता है औरत का बेपर्दा होना ना सिर्फ़ ये ख़ुद औरत के लिए नुकसानदा है बल्कि पूरे माशरे में फसाद का बायस बनता है अगर एक औरत बेपर्दा घर से निकलती है तो खुद वो गुनाहगार होने के साथ साथ जितने लोग इसकी नज़रें इस पर पड़ती हैं इन सब के गुनाह का भार भी उसी औरत पर आता है क़ुरान करी में अल्लाह तला ने मर्दों और औरतों दोनों के लिए वाजिया वाजादात फरमाए हैं मर्द अपनी नज़रों को अजनबी औरतों पर पड़ने से बचाए रखें और औरतों को एक तरफ अजनबियों से नज़रें बचाए रखने का हुक्म दिया और साथ ही ये भी हुक्म दिया कि अपनी जीनत गैर मर्दों के सामने जाहिर ना करें हत्ता के अपने मुहरम के सामने भी सिर्फ़ खोलने की इजाज़त है जो उन्हें घर के काम काज के दौरान खुले रखने पड़ते हैं मसलन हाथ पाँव चेहरा वगैरह इसके अलावा औरत को पूरा बदन छुपाने का हुक्म है नाजरीन वाजिया रहे कि आजकल गली कूचों में बाज़ारों में कॉलेजों में और दफ्तरों में बेपर्दगी का जो तूफ़ान बरपा है और यहूद नसारा की तकलीद में हमारी बहू बेटियाँ जिस तरह बन ठन कर घूम रही हैं पुराने करीम ने इसको जहलीत का तब्रज फरमाया है और ये इंसानी तहजीब शराफत और इज़्ज़त के मुँह पर एक तमाचा है तिरमजी अबूदाउद इबन माजा मुशरक में सही अदीस में है कि हज़रत महम्मद सल्ला वसम का इर्शाद है जिस औरत ने अपने घर के स्वा दूसरी किसी जगह कपड़े उतारे उसने अपने दरमियान और अल्लाह के दरमियान जो पर्दा हायल था इसे चाक कर दिया औरत के सर का एक बाल भी सतर है और नाम महरम के सामने सतर खोलना शरण हराम और तबन बैैरती है उमल मोमिनजरत यदना उम समा रज़ील्ल्ला तहा फरमाती हैं कि जब कुरान मजीद की ये आयत मुबारक नाजिल हुई ए नबी अपनी बीबियों और साहबजादियों और मुसलमानों की औरतों से फरमा दो कि अपनी चादरों का एक हिस्सा अपने मुंह पर डाले रहें तो इंसार की ख़ात स्याह चादर ओढ़ कर घरों से निकलती इनको दूर से देख कर यूँ लगता कि इनके सिरों पर कवे बैठे हुए हैं नाजरीन आइए अब आपको बताते हैं कि औरत के पर्दा करने के तीन मरहले कौन से हैं सबसे पहला मरहला ये वो हदूद हैं जिसमें औरत को पर्दा करना चाहिए पहला मरहला यानी कि पहली हदूद अल्लाह से हजाब का है यानी जब औरत नमाज के लिए खड़ी हो तो चेहरा दोनों हाथ पहुँचों तक और दोनों क़दम टखनों से नीचे तक छोड़ कर ये तीन अज़ा नमाज के हज़ाब में दाखिल नहीं बकिया पूरा बदन छुपा कर नमाज़ पढ़ना ज़रूरी है दूसरा मरहला, मुहरम से हजाब का है यानी जिन लोगों से निका हमेशा के लिए हराम है इनके सामने औरत अपना चेहरा सर गर्दन सीना सीना से ऊपर का हिस्सा दोनों हाथ दोनों पिंडियों के अलावा ये अज़ा औरत मुहरम के सामने खोल सकती है बकिया अज़ाए बदन का छुपाना लाज़िम है तीसरा मरहला तीसरा कदम हिजाब का अजनबियों से है और वो पूरे बदन का हिजाब है इसमें हाथ पांव, चेहरा सर वगैरह का कोई इस्तना नहीं बल्कि ये चीज़ें भी पर्दा में आती हैं सभी चीज़ों का पर्दा लाजमी है हती के आवाज़ का भी पर्दा है हज़ाब का जो तीसरा मरहला है वो गैर महारम अजनबियों से पर्दे का इसमें औरतें बड़ी बेरा रवि में मब्तला हैं चेहरे के पर्दे को ज़रूरी नहीं समझती हैं हालांकि चेहरे को छुपाना ही सबसे ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि चेहरा मजमु हुसन होने की वजह से फितने का अम्कान सबसे ज़्यादा रहता है आजकल पर्दा करने वालियों का मजाक उड़ाया जाता है कभी ख़तून औरत को किसी तकरीब में मदनी बुरका ओढ़ कर चली जाए तो कोई औरत कहती है अरे ये क्या ओढ़ रखा है उतारो इसको कोई बोलती है बस हमें मालूम हो गया है कि तुम बहुत पर्दादार हो अब छोड़ो भी ये पर्दा वर्दा कोई कहती है दुनिया अब बहुत तरक्की कर चुकी है बहुत आगे जा चुकी है एडवांस हो चुकी है और तुमने ये क्या दकियानूसी अंदाज अपना रखा है वगैरह वगैरह औरत को चाहिए कि वो ख़ुद भी पर्दा करे और पर्दा करने वाली औरत की हौसला अफजाई भी करे अल्लाह ताला से दुआ है कि तमाम मुसलमान औरतों को शरीयत के मंशा के मुताबिक पर्दा करने की तौफीक अता फ़रमाए आमीन सुमा आमीन। नाजरीन आखिर में कमेंट बॉक्स में अल्लाह का एक नाम लिख दें मिलते हैं अगली वीडियो के साथ अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफ़